दोस्तों मेरे पास आज एक यूनिवर्सल का होम थिएटर आया है, टावर होम थिएटर। तो ये जो है दोनों स्पीकर लगा हुआ है और एक बेस लगा हुआ है। इसमें प्रॉब्लम है दोस्तों, बेस में तो साउंड आ रहा है लेकिन स्पीकर में बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा है। इसको ऑन करके दिखाएंगे आपको, और प्रॉब्लम क्या है नहीं है वो भी देखेंगे, सॉल्यूशन रिपेयर करके भी आपको दिखाएंगे आज। चलिए इसको ऑन कर लेते हैं। देखिए ऑन हो गया, ब्लूटूथ भी बोला है इसमें, मतलब साउंड आया है लेकिन बुफर में साउंड आया है, स्पीकर में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इसमें गाना लगा के चेक करता हूँ प्रॉब्लम कहाँ से हो सकता है। देखिए वॉल्यूम की पे भी प्रॉब्लम हो सकता है, सर्किट बोर्ड का अंदर भी प्रॉब्लम हो सकता है, वोल्टेज का भी प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत सारा प्रॉब्लम की वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसको स्टेप बाय स्टेप देखेंगे और आपको भी सिखाएंगे। देखिए बुफर में साउंड आ रहा है, मैंने चेक किया हूँ। बुफर थोड़ा फिर भी थोड़ा झनझन सी आवाज़ आ रहा है, शायद ये स्पीकर नहीं बज रहा है तो उसका वजह से ऐसा साउंड सुनाई दे रहा है, ये भी हो सकता है। लेकिन बुफर में साउंड आ रहा है, बुफर को मैं जैसे बेस को कम ज़्यादा कर रहा हूँ तो ये भी कम ज़्यादा हो रहा है बेस। लेकिन स्पीकर में दोस्तों कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं है, थोड़ा आवाज़ आ रहा है लेकिन वो गाना का नहीं है, दूसरा साउंड आ रहा है। जैसे रेडियो में सिग्नल पकड़ने के लिए साउंड आता है, ऐसा साउंड आ रहा है इसमें। तो मैं इधर उधर सब कुछ टेस्ट करके इसको देख लेता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है। देखिए स्टेप बाय स्टेप तो सब कुछ सामान को स्टेप बाय स्टेप ही देखना पड़ता है। ऊपर ऊपर मैं देख लेता हूँ पहले वॉल्यूम की को इधर उधर घुमा के, पीछे का वॉल्यूम को घुमा के, सामने का जो मेन वॉल्यूम है उसको भी घुमा के। काफ़ी सारा होम थिएटर के अंदर होता है कि नॉब जो है ख़राब हो जाता है, उसका वजह से भी ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो इसको दोस्तों पीछे का साइड खोलना पड़ेगा। देखो पीछे का साइड जो बैक पैनल है इसमें बहुत सारा स्क्रू से टाइट हुआ है, तो इसको पूरा खोलना है, ठीक है, नहीं तो दोस्तों सर्किट बोर्ड अंदर नहीं आएगा। तो चलिए इसको फटाफट से दोस्तों स्क्रू ड्राइवर से या दोस्तों ड्रिल मशीन से जो है इसको आप इजीली खोल सकते हैं। चलिए फटाफट से इसको ओपन कर लेता हूँ। इसमें जितना सारा स्क्रू था उसको मैंने खोल दिया हो, उसके बाद इसको प्लास से खींच लेता हूँ। देखिए दोस्तों बाहर जो है आ गया है। तो इसमें सर्किट बोर्ड में देखेंगे पहले ऊपर ऊपर कि कहाँ पर कुछ शॉर्ट तो नहीं है, मतलब अगर जल जाएगा तो ऊपर से पता चल जाएगा, काला हो जाएगा। तो यहाँ पर एक वायर जो है इसमें कटा हुआ है। तो ये जो टावर स्पीकर है दोस्तों, ये 2 सप्लाई से चलती है, 2 in 1 सप्लाई है। इसमें देखिए ट्रांसफार्मर से 2 सप्लाई आता है, एक सप्लाई 12-0-12 का है और दूसरा सप्लाई 24-0-24 का है, ठीक है। तो दोनों सप्लाई एक साथ ही एक ट्रांसफार्मर से आता है, स्टेप डाउन स्टेप ट्रांसफार्मर से, ठीक है। पहले दूसरा होम थिएटर के अंदर भी ऐसा एक टावर स्पीकर मेरे पास आया था, उसमें भी ट्रांसफार्मर का प्रॉब्लम था, तो उसको ट्रांसफार्मर को रिपेयर किया था। तो उसमें भी सेम ऐसे ही ट्रांसफार्मर था। जितना सारा टावर स्पीकर होता है बड़ा बड़ा, मतलब छोटा वाला भी नहीं, ज़्यादा हाई क्वालिटी वाला, ये जो टावर स्पीकर है थोड़ा हाई क्वालिटी वाला, इसमें बेस जो है बहुत तगड़ा आता है, साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है। तो इसमें जो है एक 12-0-12 में एक सप्लाई जो है ब्रेक है, तो इसको लगा के चेक कर लेते हैं कि ब्रेक कैसे हुआ है। देखिए ऐसे तो नॉर्मल से ब्रेक नहीं हो सकता है सोल्डिंग आयरन, तो इसमें पता करना पड़ेगा कैसे मतलब डिस्कनेक्ट हुआ है वायर, ठीक है। तो डिस्कनेक्ट कैसे हुआ है वो मैं चेक कर रहा हूँ, पहले एक बार टच करके देख लेता हूँ कि इसका वजह से कि साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। लेकिन इसको जैसे ही लगाया फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, सेम टू सेम ही हो रहा था। तो मैंने काफ़ी सारा इसमें मेहनत किया हूँ और बहुत ही टेस्ट किया हूँ। तो आपको वीडियो को पूरा शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखना है, फिर आपको पता चलेगा। देखिए एक होम थिएटर का अंदर काफ़ी सारा प्रॉब्लम हो सकता है, ऐसा नहीं है कि देखिए मेरे पास बहुत सारा होम थिएटर आता है, मतलब साउंड ज़्यादा मैं एम्पलीफायर के ऊपर ही रिपेयर करता हूँ, लेकिन जो साउंड आ जाता है उसको मैं ले लेता हूँ। तो क्या होता है दोस्तों, काफ़ी सारा होम थिएटर का अंदर एक स्टेप में ही ठीक हो जाता है, लेकिन जो दूसरा होम थिएटर होता है, मतलब दूसरा चीज़, वो दोस्तों एक ही बार में नहीं होता है, वो प्रॉब्लम को ढूंढना पड़ता है कि कहाँ पर फॉल्ट है नहीं है। ऐसे तो मैं कस्टमर को बैक नहीं करता हूँ और कोई सा भी सामान को मैं चेंज भी नहीं करता हूँ, वही सामान को मैं रिपेयर करके कस्टमर को देता हूँ, ठीक है। देखिए कोई सा भी सामान को चेंज करने से वो रिपेयरिंग नहीं होता है, अगर आप उस सामान को रिपेयर करते हो तो वही रिपेयरिंग होता है।
तो देखिए इसमें सप्लाई को मैंने जैसे जोड़ा हूँ 12012 का एक वायर 12012 का एक वायर डिस्कनेक्ट हुआ था डायोड के ऊपर से। तो जैसे मैंने इसको लगाया हूँ तो डायोड जो है बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा है। तो इसको प्रॉब्लम को पता करना पड़ेगा कि शायद डायोड ही ख़राब हो चुका है या दूसरा कुछ फॉल्ट है। तो मैंने देखिए दोस्तों यहाँ पर जहाँ पर वायर था 12012 का वहाँ पर ही लगाया हूँ। देखिए एक साइड में 12012 है और दूसरा साइड में 2424 ठीक है। तो जो 12012 में डायोड है वो थोड़ा छोटा है, IN4007 का डायोड है। और उस साइड में जो डायोड है वो दोस्तों 5478 ऐसा कुछ डायोड का नंबर है। तो देखिए मैं ये बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा है, मैंने पेस्ट लगा के आपको दिखा रहा हूँ, देखिए धुआं उड़ रहा है। ठीक है, ये देखिए दोस्तों बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो डायोड को खोल के देखेंगे, चेक करके देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कि डायोड का फॉल्ट है कि दूसरा कुछ फॉल्ट है। इसको शॉर्टिंग को चेक करेंगे तो मल्टीमीटर से चेक करेंगे। मल्टीमीटर को कॉन्टिन्यूटी मोड में सेट कर दिया हो। उसके बाद दोस्तों डायोड का दोनों प्रोब में मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को लगाएंगे। तो इसको अच्छा से सेट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ। ठीक है, देखिए दोनों टर्मिनल में जैसे मैं टच कर रहा हूँ तो बीप का साउंड आ रहा है, मतलब बीप का साउंड नहीं आना चाहिए। एक साइड में वैल्यू दिखाई देता है और दूसरा साइड में बीप आता है। तो डायोड को मैंने खोल दिया हूँ, दोनों डायोड को। उसके बाद डायोड को मैं मल्टीमीटर से चेक करता हूँ एक एक करके कि डायोड का फॉल्ट है कुछ दूसरा कुछ बोर्ड में फॉल्ट है। तो देखिए यहाँ पर बीप का साउंड तो नहीं आ रहा है और इसमें वैल्यू भी आ रहा है, मतलब डायोड जो है सही है, एक डायोड सही है। फिर दूसरा डायोड को भी मैं चेक करता हूँ तो दूसरा डायोड भी दोस्तों इसमें सही था। ठीक है, देखिए ये देखिए इसमें जो है कंटिन्यूटी आ रहा है और एक साइड कुछ नहीं आएगा, देखिए। ठीक है, सॉरी, फिर एक साइड वैल्यू आएगा, एक साइड कुछ नहीं आएगा। तो डायोड को ऐसे चेक करते हैं। फिर दूसरा डायोड को चेक करता हूँ, मतलब उस लाइन पे मैं चेक कर रहा हूँ तो उस लाइन पे दोस्तों शॉर्टिंग ही बता रहा है, देखिए दोस्तों। लेकिन दूसरा साइड में जो डायोड था वहाँ पर दोस्तों वैल्यू आ रहा है, मतलब एक साइड जहाँ पर डायोड लगा हुआ है जिस पॉइंट पे कंटिन्यूटी आ रहा है दोस्तों उस ट्रैक को दोस्तों ढूंढ के पता करना पड़ेगा कि शॉर्ट कौन कौन सी कंपोनेंट में है। देखिए उस ट्रैक में जितना सारा कंपोनेंट लगा हुआ है उस सारे पूरा कंपोनेंट को चेक करना है। तो स्टेप बाय स्टेप दोस्तों चेक करके करके पता करना पड़ेगा कि कौन सा कंपोनेंट शॉर्ट है। ऐसे तो ऊपर से दिखाई नहीं दे रहा है, कुछ भी काला भी नहीं हुआ है और मतलब अगर जल जाएगा तो ऊपर से देख के पता चल जाता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं दिखाई दे। यहाँ पर जो है आईसी तो मैं चेक कर रहा हूँ, यहाँ पर स्पीकर के लिए दोनों आईसी है 2030 और बेस के लिए अलग सा आईसी है, TDA 7294 का आईसी लगा हुआ रहता है। यहाँ पर जो स्पीकर का दोनों आईसी लगा हुआ है TDA 2030 का, वो दोनों आईसी में शॉर्टिंग दिखाई दे रहा है, तो ऊपर से दिखाई नहीं दे रहा है। और दोस्तों ये जो दोनों आईसी है ये हीटसिंक के ऊपर एक प्लेट से टाइट है। ठीक है, मतलब काफ़ी सारा देखिए देखा है आपने देखा शायद काफ़ी सारा होम थिएटर का अंदर या स्टार स्पीकर का अंदर जो 2030 का आईसी लगा हुआ है वो सिंगल सिंगल स्क्रू से टाइट रहता है हीटसिंक के ऊपर, लेकिन यहाँ पर जो है एक प्लेट से ही दोनों आईसी हीटसिंक के ऊपर टाइट है। तो ये जो स्क्रू है ये स्क्रू को खोलना है आराम से। उसके बाद 2030 का आईसी को डिसोल्डिंग करके निकालना पड़ेगा। तो इसको आराम से मैं खोल रहा हूँ। और देखिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो जो है बहुत सारा बड़ा हो गया था, इसको मैंने काटिंग करके छोटा किया हो, लेकिन जो मेन चीज़ है वो आपको दिखाया हो। और कस्टमर भी मेरा पास ही था, बोला कि ये इमरजेंसी है, उसका घर में जो बच्चा है वो गाना वाना गाता है, इसके लिए बोला कि इसको आज ही कर दीजिए। तो मैंने बोला देखिए ये तो 10-15 मिनट भी नहीं होगा, 1 घंटा से 1.5 घंटा लगेगा, मतलब चेक करना पड़ेगा हर एक सामान को। तो बोला ठीक है कर दीजिए, वो मेरा पास ही बैठा था बाहर। ठीक है, तो मैंने 20-30 को दोनों आईसी को डिसोल्डिंग करके निकालेंगे, फिर नया वाला आईसी लगा के शॉर्टिंग को चेक करेंगे। तो इसको डिसोल्डिंग ऑयल ले लिया हूँ, उसके बाद दोनों आईसी को फटाफट से मैं निकाल देता हूँ। दोनों आईसी को डिसोल्डिंग कर दिया हो, उसके बाद आईसी को अच्छे से निकाल देता हूँ। देखिए डिसोल्डिंग करने से आईसी जो है अच्छा से रिमूव हो जाता है। और डिसोल्डिंग जो है जो सोल्डिंग पेस्ट होता है, सोल्डिंग होता है वो दोस्तों रिमूव हो जाता है। आप सोल्डिंग आयरन से भी निकाल सकते हो, लेकिन दोस्तों इसमें क्या होता है पिन जो है उखाड़ने का बहुत ही ज़्यादा चांस रहता है। और यहाँ पर 1-2 पिन अगर सोल्डिंग हो जाता है तो आप सोल्डिंग आयरन से थोड़ा ऐसे करने से निकल जाता है। देखिए टच करने से निकल गया, मतलब डिसोल्डिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर जो है एक आईसी तो डैमेज हो गया, निकल के पता चल गया। फिर दूसरा आईसी को देखता हूँ, हाँ दूसरा आईसी भी दोस्तों डैमेज है। तो मतलब आईसी का वजह से ऐसा प्रॉब्लम हो रहा था दोस्तों, शॉर्ट जो था आईसी का वजह से ही था। तो चलिए कोई बात नहीं दोस्तों, नया आईसी लगाएंगे फिर चेक करेंगे।
यहाँ पर जो है अच्छा से मैं डिसोल्डिंग से क्लीन कर देता हूँ, ताकि जो इस आईसी का जो होल है अच्छा से दिखाई देगा और फिर नया वाला जो आईसी है उसको लगाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए फटाफट से नया वाला आईसी जो है उसको लगा देता हूँ। और इसमें दोस्तों हीटसिंक पेस्ट भी देना है, और इसका ऊपर एक प्लेट भी था प्लास्टिक का, वो प्लेट भी लगा देना है। जो सामान निकाला था उस सामान को दोबारा से लगाना चाहिए, नहीं तो दोस्तों अच्छा से काम नहीं करेगा। तो देखिए बड़ा वाला जो हीट सिंक है उसको खोला था, फिर दोस्तों छोटा वाला जो आईसी का प्लेट था उसको लगाया था। तो वो वीडियो मैंने देखा कर नहीं पाया, क्योंकि दूसरा काम था उसको कर रहा था उसका वजह से। और आईसी को दोस्तों मैंने लगा दिया हूँ, फिर अभी सोल्डिंग करेंगे। हीट सिंक को टाइट कर दिया हूँ, दोनों आईसी दोस्तों एक प्लेट का ऊपर ही टाइट रहता है, मतलब मेन हीट सिंक के ऊपर दोस्तों अच्छा से बैठ गया है, ठीक है। और आईसी को अच्छा से बैठा दिया हो, पिन टू पिन दोस्तों इसको घुसाना है। देख लेना है कि अगर नहीं घुस रहा है तो दोस्तों होल को, जो आईसी का जो लेग है वो दोस्तों अगर नहीं घुस रहा है तो अच्छा से डिसोल्डिंग करना। तो देखिए आईसी का लेग जो है ऊपर आ गया, उसके बाद मैंने इसमें सोल्डरिंग पेस्ट देता हूँ, फिर दोस्तों मैं बोर्ड के साथ सोल्डिंग अच्छा से कर देता हूँ। चलिए सोल्डिंग आयरन लेके जितना सारा इसका लेग है 5 लेग है, इस 5 लेग को अच्छा से बोर्ड के साथ सोल्डिंग करना है। उसके बाद थोड़ा साफ़ सफाई कर देना है। देखिए काम करने के बाद साफ़ सफाई करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो दोस्तों जो शॉर्टिंग है वो प्रॉब्लम नहीं हटेगा, फिर कुछ दिन चलने के बाद फिर शॉर्टिंग हो सकता है। इसीलिए दोस्तों जितना सारा आप काम करोगे उसको साफ़ सफाई करके ही काम करो। मेरे पास जो भी होम थिएटर आता है दोस्तों उसको मैं रिपेयर कर लेता हूँ, कोई भी प्रॉब्लम हो तो दोस्तों मैं उसका सोल्यूशन कर लेता हूँ। तो इस टाइप का अगर वीडियो आप देखना चाहते हो तो जरूर चैनल में विजिट कीजिए, आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, कुछ सीखने के लिए मिल रहा है, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना, और वीडियो को आपका फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करना। देखिए दोनों जो आईसी का लेग है उसको मैं बोर्ड के साथ अच्छे से सोल्डिंग कर दिया हूँ। उसके बाद इसको क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने से जो ब्लैक कलर का डस्ट है, जो लेयर बन जाती है, वो दोस्तों रिमूव हो जाएगा। तो अच्छा से चेक करके देख लेना है, अगर अच्छे से सोल्डिंग नहीं हो तो दोबारा से सोल्डिंग कर देना है इसको। इस होम थिएटर के अंदर टोटल 3 आईसी है, 2 आईसी 2030 का है, और एक आईसी दोस्तों 7294 का है, वो बैस के लिए है, सिर्फ बैस के लिए अलग आईसी है। इसमें बैस का जो क्वालिटी है वो दोस्तों बहुत ही हैवी वाला आता है। तो देखिए उसके बाद डायोड को आईसी को लगा दिया, फिर डायोड को लगाएंगे। जो दोनों डायोड को खुला था, IN4007 का जो डायोड को मैंने खोल कर चेक किया था, फिर से उस दोनों डायोड को लगा देता हूँ, क्योंकि इस दोनों डायोड को लगाने से वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा, इसीलिए डायोड को लगाना बहुत ही ज़रूरी है। आप अंदर से भी डायोड को लगा सकते हो, ऊपर से भी डायोड को लगा सकते हो, कनेक्शन में मतलब है। कनेक्शन को सही करने से दोस्तों ठीक ठाक प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। देखिए जो डायोड है दोस्तों, दो डायोड दोस्तों ऊपर कनेक्शन है, मतलब सिल्वर कलर का जो पट्टी है ऊपर साइड है, और ये दोनों जो को मैंने खोला हूँ, इस दोनों सिल्वर जो सिल्वर जिधर है उस साइड दोस्तों नीचे होगा। तो ध्यान से काम करना है दोस्तों, चेक कर लेना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपको शायद पता दोनों डायोड जो है वो एक साइड में ही है, तो आपको देख के पता चलेगा। तो डायोड को खोलने के बाद आपको पता नहीं चलता है, बहुत सारे टेक्नीशियन क्या करता है एक साइड में लगा देता है, लेकिन ऐसा नहीं करना है। दोनों डायोड अलग साइड रहेगा और दोनों डायोड साइड अलग साइड रहेगा, मतलब इसमें दोस्तों ब्रिज रेक्टिफायर है, ठीक है। तो ब्रिज रेक्टिफायर आपको कैसे बनाना है, आपको अगर पता है तो आपको इजीली मालूम हो जाएगा। अगर नहीं पता है तो दोस्तों आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हो, बहुत सारा वीडियो है ब्रिज रेक्टिफायर करके। मैंने 12 वोल्ट का एडाप्टर जो पावर सप्लाई है 12 वोल्ट का वो बनाया था, तो उसमें जाकर आप देख सकते हो। तो डायोड को लेग को भी मैं डीसोल्डिंग कर दिया हूँ, ताकि डायोड जो है अच्छा से आ जाएगा। फिर डायोड को मैं सोल्डिंग कर देता हूँ, ठीक है। देखिए म्यूज़िक एम्पलीफायर का अंदर बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन आपको ढूंढ के प्रॉब्लम को सोल्यूशन करना ही मेन रिपेयरिंग का काम होता है। तो आपको कुछ भी काम आएगा तो उसको ले लेना चाहिए। अगर घर में आप थोड़ा बड़ा कर लेते हो काम तो कोई बात नहीं दोस्तों, ले लेना चाहिए। उसको खोल के देखना है, मल्टीमीटर से चेक करना है। काफ़ी सारा जो इलेक्ट्रॉनिक का सामान होता है दोस्तों, वो खोलने के बाद ही ऊपर से ही पता चल जाता है कि फॉल्ट कहाँ पर है, आपको शायद पता है। और काफ़ी सारा जो डिवाइस है उसके अंदर पता नहीं चलता है कि फॉल्ट कहाँ से हुआ है, उसको दोस्तों मल्टीमीटर से चेक करना पड़ता है कि फॉल्ट कहाँ पर है। तो मैंने भी इस होम थिएटर को, टॉर्च स्पीकर को ऐसे मल्टीमीटर से चेक करके इसका प्रॉब्लम को ढूंढा हो और इसको सॉल्यूशन भी कर दिया हो। तो देखिए डायोड को लगा दिया हो, उसके बाद इसको चेक करेंगे, और जो पावर सप्लाई था, ब्रेक था, उसको भी जोड़ देंगे। देखिए जो 12 का पॉइंट है, मतलब ये दोनों 12 है और एक 0 जो है ग्राउंड के साथ है, तो एक 12
ओपन हो गया था उसको फिर से सोल्डिंग कर देता हूँ। और वीडियो करने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि मैं सामने से वीडियो कर रहा हूँ, तो इसमें मेरा जो माथा है वो हेड है वो कैमरा में डायरेक्ट आ रहा है, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो चलिए इसको सेट करके फिर ऑन करके इसको चेक करता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें जो है साउंड आ गया है, स्पीकर में भी साउंड आया, आपको शायद सुन के पता चल गया है क्योंकि ब्लूटूथ मोड इसमें बोल दिया है। चलिए इसको अब क्या करेंगे, स्क्रू से टाइट कर देंगे। जो प्रॉब्लम था वो दोस्तों 100% सोल्यूशन हो गया है। इसको फटाफट से स्क्रू पर टाइट करके आपको फाइनल टेस्ट दिखाएंगे। तो इसमें प्रॉब्लम था दोस्तों आईसी का ही फॉल्ट था, दोनों आईसी जो है वो शॉर्टिंग हो गया था, उसका वजह से डायोड में शॉर्ट हो गया था। फिर दोस्तों इसमें सप्लाई नहीं जा रहा था, स्पीकर में आउटपुट में सप्लाई नहीं जा रहा था और बहुत ज़्यादा ओवर हीटिंग भी हो रहा था। तो इसको आज रिपेयर कर दिया हो। चलिए इसको स्क्रू को जो है टाइट करके आपको फाइनल इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करके दिखाएंगे। तो चलिए इसको फटाफट से जितना सारा स्क्रू है उसको टाइट कर देते हैं। तो इसको ड्रिल मशीन से बिल्कुल पूरा टाइट कर दिया हूँ। तो ये अच्छे से टाइट हो गया है। टाइट करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो दोस्तों एयर लीकेज करेगा, साउंड क्वालिटी में प्रॉब्लम होगा। देखिए ऑन हो गया है, इसमें गाना लगा के आपको चेक करके दिखाएंगे। दोस्तों ऐसे ही रिपेयरिंग वीडियो देखने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए। आपके फ्रेंड के साथ जरूर वीडियो को शेयर करना। इस काम को करने के लिए कितना चार्ज लेते हो और मेरे को कितना लेना है और ज़रूर कमेंट करके बताइए। और इसका साउंड क्वालिटी आप सुन के मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आप तब तक के लिए गाना का साउंड क्वालिटी चेक कीजिए, ज़रूर मेरे को कमेंट करके बताइए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। का साउंड क्वालिटी आप हेडफोन से सुनिए, आपको बेस का साउंड क्वालिटी पता चल जाएगा। तो चलिए आप इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट कीजिए।